भैया ठंडा कितने के जोते पड़ रही है, हाथ ठिठ रहे हैं, वही टपके जा रहे हैं टपके। मोड़ियो तुम चाहे कितने को पढ़ाई कर ले, पर मोड़ी मोड़ने की लेटरिंग तुम नहीं धुआनी है। भाई साहब मोड़ी तो पहले होती है लंबी लंबी, और आज कल की तो ऐसी है गांटे गांटे सी, जिनने लाल कपड़ा पहना रहे तो ऐसी लगे चप्पी को सिलेंडर सी। छोरी कॉलेज वाली अरे गदरिया चाचा मोड़ी की बेइज्जती करते रहेंगे, मैं कहा तो मोड़े की बेइज्जती कर ले। तो सुने भाई साहब, आज कल के मोड़े पड़े हुए जामे तो सोचते कि आज हमारी गर्लफ्रेंड आई होगी कि नहीं आई होगी, और हम जाते तब सोचते कि आज खिचड़ी बटेगी कि दाल रोटी। अरे भैया बू का बचा बनो, तब हम लेटरिंग करवे के कहा जाते तो डेलते पहुंच के काम चला लेते।